क्लास 5 हिंदी लिटरेचर। प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी लिटरेचर में पार्ट 2 चुनमुन और चिड़िए का बच्चा की कहानी का सारांश पढ़ेंगे, जो कि प्रकाश मनु द्वारा रचित है। प्यारे बच्चों, इसमें छोटा लड़का है और एक दिन वो इतना खुश हो जाता है मानो उसे लग रहा था आसमान की सैर कर रहा हो। क्योंकि चिड़िया और चिट्टे उनके घर के आंगन की दीवार में क्या बना रहे थे? घोंसला बना रहे थे। और चिड़िया 50 चक्कर लगा के कभी तिनके लाती, कभी सुतली लाती, कभी घास लेके घोंसला बनाने के लिए उस दीवार का चक्कर लगाती है। और चुनमुन भी दिन भर में कम से कम 20 बार मेज पर चढ़कर चिड़िए के घोंसले को आन रहा है कि घोंसला कितने फटे में है और क्या क्या नई चीजें लेकर आ रही है। प्यारे बच्चों, चुनमुन भी आपके समान अपनी मम्मी से लाखों सवाल कर रहे हैं। खोद के कहीं न कहीं से वो सवाल पूछे जा रहे हैं कि मम्मी, चिड़िया यह क्यों करती है, वह क्यों करती है, और उन्हें चिड़िया में अंडे कब आएंगे, चिड़िया के अंडे से कब ये के बच्चे आएंगे। प्यारे बच्चों, जब मम्मी फुर्सत में रहती है तो चुनमुन का सीधे सवालों का आंसर देती है, लेकिन जब वो फुर्सत में नहीं रहती है तो प्यार से चुनमुन के गाल में थप्पड़ मारती है और कहती है, जब आप तुझे और कुछ काम नहीं है। मगर क्या करे, चुनमुन का मन चिड़िए के घोंसले से हटता नहीं है और उसे लगता है कि उसे इतना बड़ा खजाना मिल गया है। और शायद आप भी कुछ नई चीजें देखते हैं तो स्कूल में आके आप भी अपने दोस्तों को बताते हैं ना, तो उसी प्रकार चुनमुन भी अपने दोस्तों को ये सारी बातें बताता रहता है। और इतना सुनने के बाद में चुनमुन के जो फ्रेंड्स हैं वे चुनमुन के घर चले आते हैं और वे चुनमुन से आग्रह करते हैं कि चिड़िया का घोंसला कहाँ है, और बड़ी श्रेष्ठता से उनके दोस्तों को चिड़िया का घोंसला दिखाते हैं। प्यारे बच्चों, कुछ ही दिनों के बाद में चिड़िया ने अंडे दिए और कुछ दिनों के बाद में उस घोंसले से चिड़िए के बच्चे की आवाज आई। फिर से वो मेज में चढ़ जाता है और चिड़िए के बच्चे को दाना खिलाते हुए देखता है। और आपके समान ही वो पढ़ते पढ़ते उसका मन भटक जाता है और मेज पर चढ़ जाता है और चिड़िए के बच्चे को देखता है। रोज दिन का काम वही था। सुबह उठते के साथ वो कहाँ चढ़ जाता था? मेज पर चढ़ जाता था और किसको निहारता था? चिड़िए के बच्चे को देखता था। फिर चिड़िए के बच्चे की आवाज को सुनकर खुश हो जाता था और अपने काम में लग जाता था। बच्चे को क्या करता था? टाटा करके ही स्कूल जाता था। ऐसे ही शाम को स्कूल से आने के बाद में पुनः मेज पर चढ़ जाता था और किसको देखता था? चिड़िए के बच्चे को देखता था। बच्चों, चुनमुन को ऐसा लगता था मानो उसे बड़ा खजाना मिल गया है और उसे लगता था मानो अब दुनिया में एक अनोखा तमाशा होने वाला है। प्यारे बच्चों, जब चुनमुन की मम्मी ने चुनमुन को समझाया कि के बच्चे को आप हाथ लगाएंगे तो चिड़िए की मम्मी इसे छोड़कर चली जाएगी और ये चिड़िए के बच्चे क्या हो जाएंगे? भूख से तड़प तड़प कर रह जाएंगे। तब चुनमुन डर जाता है और तब से वो चुनमुन चिड़िए के बच्चे को हाथ लगाने के लिए सोचा भी नहीं, लेकिन उसके मन में हलचल थी कि वह क्या करे क्या नहीं। एक दिन चुनमुन के मम्मी पापा कहाँ गए? दफ्तर गए। तब चुनमुन ने सोचा कि बाहर वाले आंगन पे जाके खेला जाए और वह वहाँ जाके देखता है कि घोंसले में एक ही चिड़िए का बच्चा है। वो हैरान हो जाता है और सोचने लगता है कि एक चील ने झपट कर ले लिया या तो बिल्ली ने। उसके मन में बहुत सारे सवाल उठने लगे। चुनमुन ने इधर उधर घबरा कर देखा तो उसने क्या देखा
कि चिड़िए के बच्चे एक कोने में डर के मारे सिकुड़ कर बैठ गया था। और चुनमुन ने जब चिड़िए के बच्चे को देखा, उसकी सारी उदासी गायब हो गई और उसे लग रहा था कि वो जोर से चिल्लाएगा खुशी के मारे। लेकिन उसके समझ में आया कि चिड़िया का बच्चा कहाँ है, वहाँ डर के मारे बैठा है। वो चुप रह जाता है और जल्दी से वो सोचता है कि ये भूखी प्यासी है और वो कटोरी में पानी लेके आता है और चिड़िए के पास रख देता है। यह सोचकर वो अंदर चला जाता है। वह रुई लेके बाहर आ ही रहा था। असल में एक दुष्ट कौवा चिड़िए के बच्चे को क्या करना चाह रहा था, हड़पना चाह रहा था। इसीलिए अमरूद के पेड़ पर बैठी चिड़िया आवाज कर रही थी। प्यारे बच्चे चुनमुन की सारी खुशी गायब हो गई थी और वह चुपके से दीवार से सट के बैठ गया और चिड़िए के बच्चे को देखता रहा जब तक उसकी माँ ना आ जाए, क्योंकि उसे डर था कि दुष्ट कौवा इस चिड़िए का अशुभ ना कर जाए। प्यारे बच्चे चुनमुन को भूख लगी, लेकिन फिर भी वो वहाँ से हटा नहीं, उसकी मम्मी का इंतजार करता रहा। चुनमुन को आंगन की ओर भागते हुए देखकर मम्मी कहती है कि क्या हो गया चुनमुन, आज तू बातें नहीं कर रहा है। और वो इतना ही कहने सका कि मम्मी चिड़िए का बच्चा, और वह चला गया। और मम्मी कहती है कि चिड़िए के बच्चे को क्या हुआ। और मम्मी भी आंगन की ओर जाती है और देखती है चिड़िए के बच्चे को कोने में बैठा हुआ, और उसे गुस्सा आता है और कहते हैं कि मुझे मालूम था कि तू ये शरारतें जरूर करेगा। लेकिन चुनमुन कहता है कि मम्मी मैंने इससे कुछ नहीं किया है। मम्मी कहती है कि ये नीचे कैसे आया। तब चुनमुन कहता है कि पता नहीं ये कैसे नीचे आया है, मैं तो इसे नीचे गिरा हुआ देखा, फिर मैं रुई लाया और इसे पानी पिलाने की कोशिश की और कौवा इसे खाना चाहता था, इसीलिए मुझे यहाँ सुबह से बिना नाश्ता किए बैठना पड़ा। इतना सुनते के साथ मम्मी का गुस्सा गायब हो गया और मम्मी बोली, अरे चुनमुन तुम कितना अच्छा है, मैं तो यूं ही तुझ पर बिगड़ रही थी। और चुनमुन कहता है मम्मी अब चिड़िए का क्या होगा। मम्मी हंस पड़ती है। मम्मी कहती है अरे कहना क्या चाहता है, फिर से मैं इसे घोंसले में रख देती हूँ। और मम्मी प्यार से चिड़िए के बच्चे को हथेली में लेके घोंसले में रख देती है। यह देखकर चिड़िया और चिड़िया एक साथ चीं चीं की आवाज कर रहे हैं, मानो वे चुनमुन की मम्मी को धन्यवाद दे रहे हैं। प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि हमें भी दूसरों की सहायता करनी चाहिए। थैंक यू स्टूडेंट्स, गॉड ब्लेस यू।